इन इंजेक्शन से मेरे फेस पे एक्चुअली ग्लो आया है। वेल, आई एम रिवीलिंग द सीक्रेट। पैकडी प्रोफेशनल ने लॉन्च कर दी है स्नेल फ्यूजन फेशियल किट, जिसमें प्रोडक्ट इंजेक्शन जैसी पैकेजिंग में है। बेस्ट थिंग अबाउट सच पैकेजिंग इज प्रोडक्ट निकालना इसमें से इज वे टू इजी विदाउट एनी मेस। So step 1 is purity prep, that is cleansing. Massage the cleanser and remove with damp sponge. उसके बाद use polish rub for exfoliation. Followed by tonic touch, जो है toner तो apply it with a cotton pad. Step 4 is radiance reset mask, जो apply करना है for around 10 to 15 minutes. उसके बाद ग्लो बूस्टर और मेलो मेल्ट को मिक्स कर मसाज करना है for 5 to 7 minutes. फिर अप्लाई करना है ब्लू सी ब्राइट मास्क। उसके बाद एल्गा ग्लो पाउडर और एल्गा हाइड्रोजेल को मिक्स कर थिक लेयर फेस पे लगानी है और फिर आफ्टर 15 मिनट जब मास्क ड्राई हो जाए तो पील ऑफ करना है। लुक एट दैट ग्लो। और लास्ट में सनरील डिफेंस को फेस पे लगाना है। ग्लो तो अल्टीमेट मिला ही, साथ में ये क्यूट पैकेजिंग ने मेरा दिल जीत लिया। गो ट्राई इट आउट योरसेल्फ एंड थैंक मी लेटर।